बदन से लहू और जिस्म से जान निकल जाने पर पूछना लाजमी है कि गुनहगार कौन है। चंद दिनों तक ये खबर चलेगी, फिर सब भूल जाएंगे कि जिम्मेदार कौन है। YZ सिक्योरिटी में तो जानी मानी हस्ती होती है। मासूमों की जान की कीमत क्या इतनी सस्ती होती है?